हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय ब्लॉग। दोस्तों आज ये मेरा कीबोर्ड काम नहीं कर रहा है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ लगा के। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा अगर आपका कीबोर्ड ख़राब हो जाए तो उसको कैसे फिक्स करते हैं। ठीक है, मैं यहाँ इसको लगा दिया हूँ। अब मैं इसको आपको चला के दिखाता हूँ। देखो ये चल भी नहीं रहा है बिल्कुल भी। ठीक है, कंट्रोल दबा रहा हूँ, नहीं चल रहा है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? ठीक है, इसका सॉल्यूशन क्या है? एक तो पहले तो ये यहाँ पे देखोगे तो इसका ये जो है ना, ये थोड़ा सा टूटा हुआ है। और बाकी मैकेनिकल कीबोर्ड इसका ये भी देखोगे, यहाँ पे भी थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपको दिखेगा दूर से, थोड़ा सा टूटा हुआ है। तो इसको फिक्स करने का तरीका क्या है? देखो दो तरीके हो सकते हैं। एक तो आप इसको खोल सकते हो, इसकी बटन्स को निकाल सकते हो और उसको दोबारा से इसको लगा सकते हो साफ करके। ठीक है, और दूसरा तरीका ये हो सकता है, अब मैं आपको दिखाता हूँ। फ़ोन को इधर रख दूँ, अब समझना। ठीक है, आपको क्या करना है, ये जो ड्रायर होता है, इस ड्रायर को लगाना है अपने बोर्ड में। चलो मैं लगा देता हूँ, कनेक्ट करता हूँ। कनेक्ट कर दिया, आप ये देखना, आपको सुनाई दे रहा होगा, ये स्टार्ट हो गया। अब क्या करना है, ये जो इसकी बटनें होती है ना, इन पे लगाना है और अब करना है स्पीड से, आपके सामने फिक्स करना है। मतलब अच्छे से इसकी जो बटने हैं ना, इसको ऐसे साफ करना है। अभी देखना ये चलने लग जाएगा। इसको अच्छे से मिनिमम 5 मिनट आपको करना है, फिर देखना ये स्टार्ट हो जाएगा। ये जो है इसको भी साफ करना है आपने, ये भी होता है। ठीक है, अब मैं इसको चला के दिखाऊँगा। अब मैं इसको चला के दिखाऊँगा और आप देखोगे ये चलेगा। ठीक है, मैं प्लग को लगा रहा हूँ। इसको करने से ना ये आपके जो कीबोर्ड है वो चलने लगता है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो कीबोर्ड हमारा चल रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आप किसी भी कीबोर्ड को अच्छे से ठीक कर सकते हो। आप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद है, वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करना है एंड इसी तरह की टेक्निक के लिए मुझे फॉलो करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। अभी आप चेक करोगे तो इसकी सारी लाइटें जलने लग रही हैं। ठीक है ना, तो ऐसे करके मैंने हेयर ड्रायर से इसको ठीक कर लिया है। अगर आपकी कोई भी बटनें काम ना कर रही हों, ये देखो अब दोनों सारी बटनें काम कर रही हैं, आपके सामने लाइव प्रूफ है। और यहाँ पे देखना
ओके, हमें ध्यान रखना है बस कि इसको अच्छे से थोड़ा रुक के करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो बटनें क्लियर हो जाएंगे एंड आपका जो कीबोर्ड है अच्छे से चलने लग जाएगा, ठीक है ना। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद है। वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करना एंड चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।